हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज मैं बना रही हूँ सर्दियों में पी जाने वाली मसाला चाय जो खांसी ज़ुकाम सर्दी से प्रोटेक्ट करती है और इसके साथ इसके बहुत सारे फ़ायदे हैं। वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। तो चलिए सबसे पहले हम चाय के लिए मसाला बना लेते हैं। मसाले में ऐड करने वाले इंग्रेडिएंट में सबसे पहले हम 40 हरी इलायची ऐड करेंगे। आप ज़रूरत के हिसाब ज़्यादा और कम ले सकते हैं। ये सर्दी के ज़ुकाम में बहुत फ़ायदेमंद होती है और वज़न घटाने में बहुत मददगार होती है। इसके साथ ही ऐड कर दें 1 टेबल स्पून काली मिर्चें। इससे इम्यूनिटी सिस्टम स्ट्रांग होता है, विटामिन सी होती है और स्किन के लिए बहुत फ़ायदेमंद होती है। एक जायफल ऐड कर दें। इससे भी कई बीमारियों से प्रोटेक्शन होती है। दांतों के दर्द के लिए बहुत बेनिफिशियल होती है। 3 दालचीनी के टुकड़े ऐड कर दें जो कोलेस्ट्रॉल को भी कंट्रोल करता है और दिल के लिए भी बहुत बेनिफिशियल होता है। 6 लौंग डाल दें जो नेचुरल पेन किलर है, जोड़ों के दर्द के लिए बहुत अच्छी होती है। इसके साथ ही सौंफ ऐड करें जिसमें ठंडक के साथ साथ आंखों की रोशनी के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। 2 टेबल स्पून और 2 टेबल स्पून ही जिंजर पाउडर ऐड कर दें। ये भी सर्दी खांसी ज़ुकाम के लिए और जोड़ों के दर्द के लिए बहुत ही बेनिफिशियल होता है। सारे ही इंग्रेडिएंट इतने अच्छे हैं कि आप जब इसको चाय में डालकर पिएंगे तो आपको सर्दी से बहुत ज़्यादा प्रोटेक्शन मिलेगी। तो इसको ग्राइंड कर लें, बारीक पाउडर बना लें। आप चाहें तो कूट कर भी खरल में सारे मसालों को कूट कर भी डाल सकते हैं और फिर इसे आप प्रोटेक्ट करके रख सकते हैं एयर टाइट कंटेनर में। सारा मसाला बिल्कुल ख़राब नहीं होगा। आप सारी सर्दियाँ चाय में डालकर पीजिए और इसे सेव करके रखिए और फिर इसी क्वांटिटी में आप दोबारा भी बना सकते हैं ख़त्म होने के बाद। तो अब गैस पर एक पैन ले लें, उसमें ऐड कर दें 1 कप पानी। मैं 2 कप चाय बना रही हूँ, उसके लिए मैंने 1 कप पानी ऐड किया है। आप अपने हिसाब से ज़्यादा कम कर सकते हैं। इसमें ऐड कर दें 1 टेबल स्पून टी लीव्स यानी कि चाय पत्ती। इसमें ये नेचुरल्स है, इसके लिए इसमें तुलसी के पत्ते भी हैं। 2 टेबल स्पून शुगर ऐड कर दें और अब इसको उबलने दें ताकि अच्छा सा चाय पत्ती का कलर। अब इसमें ऐड कर दें 2 कप दूध। दूध की क्वांटिटी भी आप अपने हिसाब से ज़्यादा और कम कर सकते हैं। अब दूध के डालने के बाद 4 से 5 मिनट लगेंगे उबलने के लिए। तो इसमें अच्छा सा उबाल आने दें ताकि चाय पत्ती अपना कलर पूरी तरीके से छोड़ दे। तो देखिए उबाल आने लगा है। अब ये ऊपर की तरफ आ रहा है तो फ्लेम को लो कर लें ताकि बाहर ना निकले। काफ़ी अच्छा कलर आने लगा है चाय पत्ती का। फ्रेंड्स, अगर आपको हमारी वीडियोस पसंद आती हैं तो लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। चैनल पे नए हों तो सब्सक्राइब करे बगैर ना जाएं। बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि जब भी कभी नई वीडियो आए उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। कमेंट करके आप हमें बताइए आपको हमारी वीडियोस कैसे लगती हैं। इससे हमारा उत्साह बढ़ता है और हमें नई वीडियो बनाने के लिए इंस्पिरेशन मिलती है। तो ये देखिए पूरा कलर आ चुका है। अब इसमें ऐड कर देंगे चाय का मसाला। 2 कप में हम 1/4 टीस्पून मसाला ऐड करेंगे। अगर आप 1 कप बना रहे हैं तो उसमें 1/8 ऐड करें, इससे ज़्यादा मसाला ऐड ना करें। तो इतना ही मसाला हम ऐड करेंगे। मसाला डालने के बाद चाय में बहुत अच्छी खुशबू आने लगी है और चाय पूरी तरीके से तैयार हो चुकी है। तो गैस की फ्लेम को ऑफ कर दें और गर्मा गर्म चाय को सर्व करें। स्नैक्स के साथ या सुबह में ऐसे भी आप पिएं, बहुत बेनिफिशियल होती है। खांसी ज़ुकाम सर्दी जोड़ों दर्द के लिए, आँखों के लिए, इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग करती है। इसमें विटामिन सी भी है जो स्किन के लिए बहुत अच्छी होती है और सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट वेट लॉस करती है। तो वेट लॉस भी करती है और बेनिफिशियल तो है ही। तो आप ज़रूर बनाएं और मसाला चाय इंजॉय करें ताकि आप सर्दियों में प्रोटेक्ट करें अपनी इम्यूनिटी सिस्टम को और खांसी ज़ुकाम जैसी मामूली बीमारियों से भी आप इसे पीने के बाद दूर रह सकते हैं। तो फ्रेंड्स, वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर ज़रूर करिएगा और कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा कि आपको हमारी वीडियोस कैसी लगती हैं। हम आपसे मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय। थैंक यू फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।